DSSB की तरफ से एक बहुत बड़ी बिग अपडेट आ गई है, बहुत बड़ी, कि टाइपिंग स्किन टू स्किन होगी और पेपर टू स्किन। सब लोग अभी तक कह रहे थे, यहाँ तक कि मैं, कि स्किन टू स्किन होगी, लेकिन बहुत बड़ी अपडेट है, 100% राइट है कि स्किन टू स्किन होगी या पेपर टू स्किन, 100%। और टाइपिंग डेट भी अगर सही नहीं निकली तो कमेंट में आके गाली देना, और अगर सही निकली तो नोटिस आने के बाद यहीं पर आके कमेंट करना और सब्सक्राइब करना। 100%। अगर नहीं निकली तो मैं फिर बोल रहा हूँ, कमेंट में आके गाली देना, जितनी गाली दे सकती हो। तो सबसे पहले तो ये बैक स्पेस हाँ अलाउ है, 100% अलाउ है। पेपर टू स्किन होगी, टाइपिंग लिख के ले लो, 100%। बहुत लोग कह रहे थे कि DSSB ये पेपर टू स्किन नहीं करा पाएगी इतने लोगों का, सिर्फ स्किन टू स्किन कराएगी। तो 100% पेपर टू स्क्रीन टाइपिंग है, लिख के ले लो। मैं खुद बोल रहा था क्योंकि मुझे इन्फॉर्मेशन मिली थी कि स्किन टू स्किन है, बट ये 100% राइट इन्फॉर्मेशन है। मैं खुद बोल रहा, नहीं निकली सही कमेंट में आके गाली देना। पेपर टू स्किन 100% है। टाइपिंग डेट भी बता रहा हूँ, रुको ही रहो, टाइपिंग डेट लेके आऊँ। देखो, टाइपिंग डेट 28 जुलाई, लिख के ले लो, लिख के ले लो। अभी एग्ज़ाम सेंटर भी बताऊंगा, कीबोर्ड भी बताऊंगा। 28 जुलाई लिख के ले लो, नोट कर लो, बताना बाद में, इसी चैनल पे आके बताना। 28 जुलाई टाइपिंग डेट, 100%। कीबोर्ड बिल्कुल स्मूथ रहेगा, HP या डेल में से किसी का रह सकता है, ये भी बिल्कुल 100% राइट इन्फॉर्मेशन है। HP या डेल, क्योंकि 2 सेंटर 3 सेंटर हैं, सब में अलग रहेगा, बट HP या डेल का ही रहेगा। और इसके बाद स्किन टू वो पेपर टू स्किन होगी, ये स्किन टू स्किन नहीं होगी। बहुत लोग कह रहे थे कि नहीं करा पाएगी, करा लेगी। सेंटर जो अभी है वो चेंज रहेंगे, बट अच्छे सेंटर रहेंगे। आप शायद जा भी चुके होंगे वहाँ, पूरा नहीं बता सकता, बस इतना मान लो। और अब सब्सक्राइब करो चैनल को, अभी सब्सक्राइब करो आके। और जो भी आपकी राय है अपने स्कोर कमेंट में बताओ, जो भी आपका स्कोर है वो कमेंट में बताओ अभी।